खराब मशीन है, खराब का काम हो रहा है, करेंगे, रिपेयर करेंगे। करेंगे की पिन लगी हुई है ये। बोरिंग मशीन है ये, सिलेंडर बोर करने के लिए मशीन होती है ये इसका हेड है। हेड की सफाई हो रही है, सीटें बीटें बनेंगी इसकी। एक करेंग रिपेयर हो रही है, सफाई सुफाई हो रही है इसकी। ये मोटरसाइकिल करेंग चाहिए। पिस्टन का ना साइड बनाया यार, साइड इसका ये इसमें करेंग की पिन लगाएंगे इसमें, ये इसके अंदर फिट करेंगे। करेंग का पैर हो रही है ये, करेंग की पिन ठोकी जा रही है ये करेंग की डंडी है, ये करेंग का बैरिंग है ये, इसके बीच में लगता है ये नए पीस है, नए डलेंगे सब। ये इसको करेंग की असेंबली कहते हैं इसको। ये करेंग रिपेयर हो रही है ये। करेंग को सीधी कर रहे हैं ये, थोड़ी सी। इसके नए वायरिंग लग रहे हैं करेंग में, नए वायरिंग ठोके जा रहे हैं। पुराने वायरिंग इसके ख़त्म हो गए थे, पहले लूज हो गए थे, प्ले हो गई थी उनमें। ये करेंग रिपेयर इसकी हो गई है। नए पिस्टन का साइज इसमें बन गया है, पुराना पिस्टन थोड़ा छोटा होता है। दोस्तों इसका बोर हो गया। साइज फ्री हो गया इसका, साइज सही बन गया इसका। करेंग सीधी करी जा रही है, बैलेंसिंग हो रही है इसकी। कस्टमर फोन किया था ना शाम को, कस्टमर को फोन कर दिया था भाई, कह रहा भाई पैसे नहीं है, कोशिश कर लेते कुछ भी हो जाए, टूट जाएगा।